सर गुड मॉर्निंग। अभी तो मैं बहुत बेटर हूँ सर, 90% मेरा ठीक हो गया है और 10% अपने आप ठीक हो जाएगा। मैं तो कलर बेल्ट पहनती थी, अभी कलर बेल्ट छोड़ दी मैंने। हाथ का तो पेन बिल्कुल नहीं है और मैं झुक के काम कर सकती हूँ। जब कभी कभी पेन होता है तो मैं एक्सरसाइज करती हूँ तो रिलीफ हो जाता है। तो इसके बारे में एडवर्टाइज मैंने देखी थी, तुरंत आपके पास आई और आपके पास आने से मेरा बहुत रिलीफ हो गया। मैं चाहती हूँ आपके पास सब आए, कटे का भूनने जो भी जिसका सुटेबल है वो आ जाइए। थैंक यू सर।